हेलो गाइज, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। टैबलेट और दवाइयों से संबंधित वीडियो देखने के लिए, जानने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। तो आज ऐसी टैबलेट लाया हूँ जो खांसी जुकाम में काम आने वाली है दोस्तों। यह ली कफ, जिसका ब्रांड नेम है ली कफ, जिसमें साल्ट होते हैं डेक्स्ट्रो मेथार्फोन हाइड्रोप्रोमाइड फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफेनिरामिन मेलेट टैबलेट्स होती है। क्लोरफेनिरामिन मेलेट जो खांसी में उपयोग होती है, जिसकी खांसी है वो क्लोरफेनिरामिन मेलेट वाली सिरप भी आती है और टैबलेट्स भी आती है। इसको ले सकता है, वह अपनी खांसी को दूर कर सकता है। और डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड जो ठंड जुकाम बुखार में, ठंड में भी काम आती है दोस्तों। और यह टैबलेट स्टोर की जा सकती है एज ए, जिसका डोजेज फॉर्म होता है एज डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन। और स्टोरेज हम इसको क्या कर सकते हैं, स्टोर इन ए कूल ड्राई एंड डार्क प्लेस पर इसको स्टोरेज हम कर सकते हैं। और इसको प्रोटेक्ट फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट के द्वारा हम इसे स्टोरेज कर सकते हैं। और कीप ऑल मेडिसिन आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रंस, बच्चों को इस मेडिसिन से दूर रखें क्योंकि यह बच्चों में हार्मफुल सिद्ध हो सकती है। जय हिंद दोस्तों, जय भारत दोस्तों।